समझता क्या है अपने आप को? बोलो योगी साहब, अपने घर में जाके देखो, जिस कॉन्स्टिट्यूएंसी में तुम चीफ मिनिस्टर हो, 1.5 लाख से ठुके हो तुम, ठुके हारे हो तुम। क्या बात करते हो? उल्टा चोर कोतवाल को डांटे। चौकीदार चोर है और चौकीदार का कुत्ता भी चोर के साथ मिला हुआ है। मैदान में योगी काहेगा? योगी सबसे बड़ा भोगी, ठोको और सत्ता का लोभी, खोद दो इसकी गोभी, ठोको ताड़ी। काहेगा है ये? हवा में बातें करते हैं ये लोग। 4.5 साल बहकाया इन लोगों ने हिंदुस्तान को। मुझे प्रधानमंत्री से एहतराम है, लेकिन प्रधानमंत्री के झूठ से मुझे सख्त नफरत है, सख्त नफरत। बहनों भाइयों, बहनों भाइयों, बरेली चले गए, बरेली। बहनों भाइयों, मुझे बरेली बड़ी अच्छी लगती है क्योंकि झुमका यहीं गिरा था। पकड़ लो पूछ। ये प्रधानमंत्री है? काहे का प्रधानमंत्री है?